मियाँ मिट्ठू क्या खा रहे हो? केक रस खा रहे हो? मियाँ मिट्ठू आप क्या खा रहे हो? बोलो मैं केक रस खा रहा हूँ। क्या खा रहे हो? बोलो मैं केक रस खा रहा हूँ। मियाँ मिट्ठू केक रस खा रहा है। मियाँ मिट्ठू आप केक रस खा रहे हो? जी क्या खा रहे हो मियाँ मिट्ठू? वो अपने साथ वाले को आपने सुलाई नहीं मारी, वो ऐसे ही आपको देख रहा है। क्यों भाई छोटू, या वो सुलाई नहीं मार रहा? मियाँ मिट्ठू अकेले अकेले केक रस खाई जा रहे हैं, शर्म तो आती नहीं। अकेले अकेले लगे हुए हो आप। हाँ चलो एंजॉय करो, खाओ, उसको मैं नई चीज़ ला दूँगा। क्यों छोटू? बाय बाय, टाटा।